بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور یہ زندگی کا مقصد ہے جو اللہ نے ہم کو بتایا ہے کہ موت اس لیے پیدا کی کہ انسان اللہ کے ہاں جب حاضر ہو تو اللہ اس کو بتائے کہ تم نے دنیا کی زندگی کیسی گزاری تھی الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا اللہ نے زندگی اس لیے پیدا کی موت اس لیے پیدا کی تاکہ وہ دیکھ سکے کہ تم میں سے اس دنیا کی زندگی میں اچھا عمل کون کرتا ہے اس لیے اللہ نے یہ زندگی دی ہے جس مقصد سے ہم سب غافل ہیں اور غفلت میں زندگی گزارتے ہیں اور جب دنیا میں کوشش کرتے ہیں محنت کرتے ہیں کماتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے ہمیشہ کے لیے یہاں پہ رہنا ہے اور ہم یہاں سے جانے والے نہیں ہیں اور ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہاں پہ بھیجے گئے ہیں اور یہ ساری جو میری طاقت ہے میری دولت ہے میرا جو میرے اختیارات ہیں یہ کبھی مجھ سے نہیں چھینے جائیں گے لیکن آہستہ آہستہ جب جوانی سے انسان بڑھاپے کی طرف سفر شروع کرتا ہے تو اسے کہانی سمجھ میں آنا شروع ہوتی ہے اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ مسجد کے اندر بوڑھے لوگ زیادہ آتے ہیں ان کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ اب جوانی نہیں رہی اور آخری سفر جو ہے اس کی تیاری ہے اور ایک دن یہ جو سانس چل رہی ہے یہ بھی ختم ہو جائے گی یہ بات جوانی میں اور طاقت میں انسان کو سمجھ میں نہیں آتی اور انسان سمجھتا ہے کہ جو کچھ میرے پاس ہے وہ ہمیشہ کے لیے اور میں نے ہمیشہ یہاں پہ رہنا ہے اسی لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عقل مند اور بے وقوف آدمی کی مثال بیان فرمائی ہماری رہنمائی کے لیے کہ عقل مند آدمی کون ہے اور بے وقوف آدمی کون ہے تو اللہ کے وسلم نے فرمایا الکیس من دان نفسہ وعامل لما بعد الموت کامیاب اور عقل مند اور ذہین آدمی وہ ہے جو یہاں پہ پانچ ویلے نہیں بناتا جو یہاں پہ لیموزین اور فراری کو خریدنے کی دوڑ میں نہیں لگتا کامیاب آدمی وہ نہیں ہے جو دنیا کے اعتبار سے جسے ہم بڑا مالدار اور بڑا امیر اور بڑا آدمی کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا کامیاب آدمی وہ ہے جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا اور جو زندگی بعد میں شروع ہونے والی ہے موت کے بعد جو ہمیشہ کی زندگی ہے اس زندگی کے لیے یہاں پہ تیاری کی اور بڑا ہی نادان اور بڑا ہی ناکام شخص ہے وہ جس نے اپنی خواہشات کی پیروی کی اور اللہ کے بارے میں امیدیں رکھی اللہ کے بارے میں یہ توقع رکھی وہ غفور و رحیم ہے میں جیسے بھی زندگی گزاروں گا مجھے معاف کر دے گا اور اس دنیا کی زندگی اس نے اپنی خواہشات کے پیچھے گزاری جو بھی اس کے من کے اندر اس کے دل کے اندر خواہش پیدا ہوئی اس کو حاصل کرنے کے لیے اس کے پیچھے چل پڑا دوڑ پڑا اور بھول گیا کہ میرا کوئی خدا بھی ہے اس نے کوئی حلال اور حرام کی قیود اور بھی بگرنسنگیں بتائی ہوئی ہیں کہ یہ میری حدود ہے اس سے آگے تم آگے نہیں جا سکتے یہاں پہ تم کو رک جانا ہے حلال حرام کے طریقے بتائے ہیں یہ حلال کی گرنس ہے یہاں سے باہر جاؤ گے تو حرام میں پاؤں رکھ دو گے وہاں پہ نہیں جانا لیکن ہم جو بہت ہی کمزور ہیں بہت ہی نادان ہیں بے وقوف ہیں ہم اس دنیا کو بنانے کے چکر میں اس حلال کے دائرے سے باہر نکل کے حرام کے دائرے میں پاؤں رکھتے ہیں اور پھر یہ ایسی مزیدار چیز اللہ نے بنائی ہے جب انسان اس کا ایک لقمہ کھاتا ہے جب انسان اس دلدل میں پاؤں رکھتا ہے حلال کے دائرے سے باہر نکل کے حرام کے دائرے میں پاؤں رکھتا ہے تو وہ ایسی نرم اور ایسی لچک والی اور ایسی مزیدار ہے کہ وہ اپنے اندر پوری کی پوری انسان کو کھینچتی چلی جاتی ہے پھر انسان یہ سمجھے کہ میں حرام کھاؤں گا حرام کروں گا حرام کا مطلب صرف یہ نہیں ہے یہ مت سمجھے کہ حرام کا مطلب یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ صرف یہ سوچے کہ میں اگر فار ایگزامپل سوٹ چھینے کرتا ہوں تو وہ حرام ہے یا میں اگر کوئی شراب بیچتا ہوں سگنی شرط بیچتا ہوں تو وہ حرام ہے حرام کا مطلب ہر وہ چیز جس سے اللہ نے منع کیا ہے جتنے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے پابندیاں ہیں وہ سب حرام کام ہیں آپ وہ کریں گے تو آپ حرام کے اندر داخل ہو جائیں گے زبان کا غلط استعمال یہ بھی حرام ہے آپ اپنی زبان سے کسی کو تکلیف دیتے ہیں آپ حرام کام میں انوالو ہوتے ہیں ہم اپنی زبان سے کسی کی غیبت کرتے ہیں ہم حرام کے اندر انوالو ہوتے ہیں
हम अपनी नजर से किसी की तरफ बुरी नजर से देखते हैं और इस नजर का गलत इस्तेमाल करते हैं, ये भी हराम है। हम अपने रवैये से किसी को तकलीफ देते हैं, किसी को दुख पहुंचाते हैं, ये भी हराम है। और अगर हम कमाते भी हराम है तो वो भी हराम है, अगर हम खाते हराम है तो वो भी हराम है। हराम हर वो चीज है जिसे अल्लाह ने मना किया कि ये काम मत करो। तो हम जब उस मैदान में कदम रखते हैं, उस हराम के दायरे में दाखिल होते हैं, चाहे उस हराम का ताल्लुक आपकी जबान के इस्तेमाल से है, आपकी आंख के इस्तेमाल से है, या आपके खाने के इस्तेमाल से है, जिस भी दायरे में आपने हराम के दायरे में कदम रखा है, वो फिर आपको ऐसा पकड़ती है और ऐसा दबोचती है कि फिर आप भले समझते रहे कि आप बड़े अच्छे मुसलमान हैं और बड़े अच्छे इंसान हैं, कि आपकी गलतफहमी है, आपके अंदर से ईमान की अहमियत और ईमान की गैरत खत्म हो जाती है, फिर आपके अंदर हक और बातिल की तमीज खत्म हो जाती है, क्या सच है क्या झूठ है, क्या ठीक है क्या गलत है, ये हराम के अंदर दाखिल होने के बाद इंसान भूल जाता है। तो ये ख्वाहिशात नफ्स है, ये इंसानी ख्वाहिशात है जिनकी पैरवी करते हुए इंसान अल्लाह को भूल जाता है और अल्लाह से गाफिल होकर जिंदगी गुजारना शुरू कर देता है। और फिर इंसान ये समझता है कि मैं जो भी काम करता हूं, मैं जो कुछ भी कर रहा हूं, उसमें अल्लाह की रजा शामिल है। देखिए ना, मैं गलत काम करता हूं लेकिन मैं उसको गलत नहीं समझता, मैं समझता हूं कि अल्लाह ने मुझे क्योंकि इज्जत दे रखी है और मेरे गुनाहों पे पर्दा डाला हुआ है तो इसलिए मैं बिल्कुल ठीक हूं। और ये भी शैतान का वसवसा होता है कि इंसान गलत काम करते हुए, बगैरती के काम करते हुए, बेहयाई के और हराम के काम करते हुए भी अपने आप को ठीक समझता है, और शैतान उसके पीछे उसको समझा रहा होता है कि अगर तू गलत होता तो तेरी पकड़ हो जाती, अगर तू गलत होता तो अल्लाह तेरा पर्दा लोगों के सामने उठा देते। नादानों, जिनमें मैं खुद भी शामिल हूं, नादान इंसान हूं, अल्लाह तो पर्दा डालता है, उसकी शान रहीमी का तकाजा है। वो अपनी शान रहीमी की वजह से उसे शर्म आती है कि वो हमारी बेशर्मी के कामों को, हराम के कामों को दूसरों के सामने जाहिर करते। और अगर अल्लाह के यहां ये फैसला होता कि वो इंसानों की बुराइयां दुनिया ही के अंदर इंसानों को दिखा देता तो कोई इंसान बुराई की तरफ माइल ना होता, उस तरफ कदम ना रखता। अल्लाह ने इसको शूद रखा है, छुपा के रखा है, गुनाहों पे पर्दा डाल के रखा है। मेरी जिंदगी, प्राइवेट जिंदगी कैसी है ये मेरी बीवी भी नहीं जानती और मेरे बच्चे भी नहीं जानते और मेरा और कोई अरबाइट लीवर भी नहीं जानता, ये सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत जानता है कि मैं अपनी जाती जिंदगी, प्राइवेट जिंदगी, जब मैं अकेला होता हूं कैसी गुजारता हूं, कहां से कमाता हूं, कहां पे खर्च करता हूं। आपकी जिंदगी का प्राइवेट हिस्सा, उससे आपकी बीवी वाकिफ नहीं है, बीवी अपनी शोहरों की जिंदगी से वाकिफ नहीं है और शोहर अपनी बीवी की जिंदगी से वाकिफ नहीं है, बच्चों की जिंदगी से वाकिफ नहीं और बच्चे माँ बाप की जिंदगी से वाकिफ नहीं है। इसके अंदर क्या मैं गारंटी दे सकता हूं अपनी कि मैं गुनाह नहीं करता? मैं तो कम से कम अपनी गारंटी नहीं दे सकता। लफ्जिश हो जाती है, गलती हो जाती है, आप में से कोई इंसान गारंटी दे सकता है कि उससे गलती नहीं होती? गलती सरजद हो जाती है, गुनाह सरजद हो जाता है, लेकिन ये अल्लाह की शान रहीमी है कि वो उन गुनाहों पे पर्दा डालता है और इंतजार करता है, मरते दम तक इंतजार करता है कि मेरा बंदा मेरे पास वापस आ जाए, सच्चे दिल से तौबा कर ले, जो गुनाह भी उसने किए हैं, छोटे हैं या बड़े हैं, जाहिरी हैं या खुफिया हैं, जो भी उसके गुनाह है मैं सारे माफ कर दूंगा, मुझे माफ करते हुए कोई परेशानी नहीं होती, मुझे परेशानी ये होती है कि कब वो मेरे पास आता है। अल्लाह मोहलत देता है, मोहलत देता है, मोहलत देता है और आखिरी सांस के आखिरी आखिरी लम्हे तक मोहलत देता है कि किसी लम्हे मेरा बंदा मेरे पास वापस आ जाए, इसने अपनी जिंदगी में जितने भी गुनाह किए हैं मैं सबको माफ कर दूंगा। एक मौके पर रसूलुल्लाह सल्लम ने समझाने के लिए बताया, हम समझते हैं कि पता नहीं कितने गुनाह माफ होंगे, अल्लाह के रसूल ने समझाने के लिए बात बताई। हदीस कुदसी है कि अल्लाह ताला ने मुझे खबर दी है, रसूलुल्लाह सल्लम ने बात बताई है कि मेरे बंदे अगर तू मेरे पास आए इस हालत में कि तूने जमीन और आसमान की जितनी वसत है इसको गुनाहों से भर दिया हो, जमीन और आसमान का कोई कोना खुदरा ऐसा ना हो कि तेरे गुनाहों से खाली हो, अगर तू इस हालत में मेरे पास आएगा और मुझसे सवाल करेगा माफी का, तौबा का, मैं तुझे माफ कर दूंगा, और तुझे माफ करने में मेरा कुछ खर्च नहीं होता, मेरा कुछ जाया नहीं होता, बल्कि मुझे खुशी होती है कि मेरे बंदे को यह बात समझ में आ गई है कि उसे अपने अल्लाह की तरफ वापस जाना है और अपने अमाल का हिसाब किताब देना है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बहुत ही खूबसूरत आयत इरशाद फरमाई सूरह ज़ुमर के अंदर, कुल या इबादी अल्लज़ीन असरफू अला अन्फुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, ऐ मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जान के ऊपर जुल्म किया है, ये जो जान अल्लाह ने दी है
जब हम गुनाह करते हैं तो हम इस पे जुल्म करते हैं, इस जान का तकाजा ये है कि इसे गुनाहों से बचाया जाए, लेकिन हम जब गुनाह करते हैं तो अल्लाह फरमाते हैं कि तुम अपनी जान पे जुल्म कर बैठे हो। ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो जाओ। इन्नहु यग़फिरु ज़ुनूब जमीअ, वो तमाम के तमाम गुनाहों को माफ करता है। इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, और वो बहुत ही बख्शने वाला और बहुत ही रहम करने वाला है। वानीबू इला रब्बिकुम, और अपने रब की तरफ पलट आओ। वस्लिमू लहु मिन क़ब्ल अन यातियकुम अल-अज़ाब, और इससे पहले मुती हो जाओ, अल्लाह के सामने अपने आप को झुका दो कि अजाब तुम्हारे पास आ जाए। इंसान का प्राइवेट अजाब क्या होता है, पर्सनल अजाब। एक तो अजाब होता है इज्तमाई, कलेक्टिव, पूरी फॉर्म को तबाह कर दिया जाए, लेकिन इंडिविड, एक पर्सनल आदमी के ऊपर अजाब क्या आता है, जब उसकी मौत वाकई होती है तो उस पर अजाब आ जाता है। अजाब का मतलब यह है कि अब उसे अमल करने की मोहलत उससे सलब हो गई है, अब अल्लाह का फैसला उसके ऊपर आ गया है। तो अल्लाह के सामने झुक जाओ कबल इसके कि अल्लाह का फैसला आ जाए, और फिर तुम्हारी मदद नहीं की जाएगी। और फिर तुम जब अल्लाह के सामने खड़े होगे तो वहां पे तुम देखोगे कि दुनिया के बहुत से इंसान अल्लाह के सामने क़यामत के दिन ये शिकवा करें, ये हसरत करेंगे, ये उनका उनकी जबान से कलिमात निकलेंगे। अल्लाह ने दुनिया में बताया कि वहां पर ये अल्फाज तुम सुनोगे, या हसरता, ऐ काश, ऐ काश कि मैंने दुनिया की जिंदगी उस तरह गुजारी होती जिस तरह अल्लाह ने मुझे बताई थी कि मैं जिंदगी गुजारता, ऐ काश कि मैं वहां पे मुसलमानों वाली और बंदों वाली जिंदगी गुजारता, शैतान की पैरवी न करता। और फिर वो काश काश ही होगा, इसलिए कि उस वक्त तौबा वो दरवाजा बंद हो जाएगा। तो ये अल्लाह की बड़ी शान रहीमी है, उसकी बड़ी रहमत है, उसने अपनी रहमत से हमारे तमाम गुनाहों को ढांप के रखा हुआ है, और हम उस मोहलत का वक्त फायदा उठाते हैं कि हम वापस नहीं आते, हम रुजू नहीं करते, और हम उसी लय के अंदर और उसी मगन के अंदर अपनी पूरी जिंदगी गुजारते चले जाते हैं। और फिर बिना आखिर जब किसी काम के नहीं रहते तो फिर हम, ये भी बात को तौफीक होती है, सारों को भी ये तौफीक नहीं होती। हम यहाँ पे देखते हैं अगर से बूढ़े ज्यादा आते हैं, लेकिन बूढ़ों का एक ग्रुप ऐसा भी है जो मस्जिद में नहीं आता, मस्जिद के कुर्ब जवार के अंदर गलियों में फिरता रहेगा, मस्जिद आने की उसे तौफीक नहीं होगी। ये भी बहुत बड़ी महरूमी है। ये भी मैं कहता हूँ खुश नसीबी है कि चले जवानी में नहीं, ताकत में नहीं, जब आप बूढ़े हुए तो आपको मस्जिद का ख्याल आ गया, अल्लाह का ख्याल। मस्जिद का ख्याल दरअसल अल्लाह का ख्याल है, मस्जिद की तरफ आना दरअसल अल्लाह की तरफ आना है। तो ये भी बड़ी खुश नसीबी है। लेकिन ऐसे भी बदनसीब लोग हैं जो इस बुढ़ापे की उम्र को भी जाया करते हैं और बुढ़ापे के अंदर भी वापस नहीं आते, रुजू नहीं करते। तो इसलिए मेरे दोस्तों और साथियों, ये दुनिया की जिंदगी इस तरह गुजारिए कि हम अपनी आखिरत को पक्का कर लें, हम अपनी आखिरत की जिंदगी को कामयाब बना लें। और ये दुनिया की नेमतें हमें अल्लाह ने इस दुनिया के अंदर इस्तेमाल करने के लिए दी हैं, हमें इस्तेमाल करनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा करनी चाहिए। अल्लाह को खुशी होती है कि मेरी नेमतें मेरा बंदा इस्तेमाल करता है। अल्लाह ने दुनिया की खूबसूरती इसलिए बनाई है कि इसे इस्तेमाल किया जाए, खूबसूरती दुनिया की इसलिए नहीं है कि इसे इस्तेमाल न किया जाए, खूबसूरती इसलिए है कि उससे फायदा उठाया जाए, दुनिया की जेब व जीनत, दुनिया की, दुनिया का आराम और दुनिया के अंदर खुशहाली, ये इसके लिए हर मुसलमान को कोशिश करनी चाहिए। लेकिन उसकी हुदूद अल्लाह ने बताए हैं, और उसे हासिल करते हुए ये मत भूलना चाहिए, जो असल सबक है, जो आज की बात का खुलासा है, उसे ये मत भूलना चाहिए कि उसे एक दिन अल्लाह के हुजूर पेश होना है। ये दुनिया की जिंदगी अगर वो अच्छी गुजार रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसे आखिरत में हल्का हिसाब देना पड़ेगा। आखिरत में फिर हिसाब भी उतना ही देना पड़ेगा जितना आप दुनिया में इस्तेमाल करेंगे। अल्लाह के अंबिया ने अगर चाहते, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर चाहते तो शहाना जिंदगी बसर कर सकते थे, उनके लिए कोई मुश्किल नहीं था। हुजूर अलैहिस्सलाम अगर अल्लाह से दुआ करते कि अल्लाह इस उहद को सोने का बना दे तो अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं था कि उसे सोने का बना देते। और अल्लाह के रसूल अगर दुआ करते अल्लाह से कि अल्लाह मैं सारा दिन तेरे दीन की दावत में और तबलीग में सरफ करता हूँ, तू ऐसा कर के रात को मैं सो जाऊं तो मेरे तकिए के नीचे सोने की और चांदी की अशरफियां और थैलियां रख दिया कर ताकि मैं अपनी जिंदगी अच्छे अंदाज में गुजार सकूं, अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं था। लेकिन अगर अल्लाह के सल्लम ने अपनी जिंदगी सादगी से गुजारी है और दुनिया की नेमतें हासिल करने की कोशिश नहीं की है तो वजह सिर्फ यही है कि जितनी नेमत बंदा यहाँ पे इस्तेमाल करता है उसका फिर उतना ही हिसाब देना पड़ता है। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया कि पांच सवालात है, क़यामत के दिन जब तक आप इनके जवाब नहीं देंगे आपके कदम हिल नहीं सकेंगे। ये अल्लाह का फैसला है कि आपको क़यामत के दिन
हशर के मैदान में खड़े होना है और आपसे ये सवाल पूछे जाएंगे और आपको जवाब देना पड़ेगा। हाँ, जवाब आप वैसा ही देंगे जैसे आपने दुनिया में जिंदगी गुजारी थी। और उन सवालों में एक सवाल ये है, दो सवाल ये है कि इस दुनिया की जिंदगी के अंदर तुमने कमाया कहां से था, पूर्ण थी इंतजू फेंगे दिन ने दिन, दुनिया कहां से कमाई थी, स्वर्ण थी या हलाल थी। और दूसरा सवाल, ये जो तुमने कमाया था 1 मिलियन था साल का या 10 मिलियन थे या एक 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 एक, एक लाख था, जितना भी था, जितना कमाया था उसको खर्च कहां पे किया था। अगर मैं और आप ये सवाल देने के लिए तैयार है तो किसी हद तक हमें गारंटी है कि हम अल्लाह के हुजूर सुपुर्द हो जाएंगे। कमाते कहां से हैं और खर्च कहां पे करते हैं। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि दुनिया के अंदर कमाओ नहीं, मिलियनेयर ना बनो। अल्लाह ने ये कहा है कि जितना कमाओगे उतना हिसाब देना पड़ेगा, एक एक करोड़ का हिसाब देना पड़ेगा। अल्लाह के सामने जब खड़े होगे हर चीज का हिसाब देना पड़ेगा। तो अगर हम अपना काम ठीक रखते हैं, कमाते हैं और खर्च भी ठीक करते हैं तो फिर परेशान होने की जरूरत नहीं है। लेकिन हम कमाते इसलिए ज्यादा है कि बीवी की ख्वाहिशात बहुत ज्यादा है और बीवी के मुतालबात बहुत ज्यादा है। और हम कमाते इसलिए ज्यादा है कि हमारी अपनी ख्वाहिशात, बीवी तो बाद में आती है बेचारी, हमारी अपनी ख्वाहिशात बहुत ज्यादा है, रुकने का नाम ही नहीं लेती। गुजारा जिस घर में हो सकता है उस घर को छोड़ के बड़ा घर लेने के लिए तगोदो इसलिए होती है कि लोग कहें कि क्या खूबसूरत विला है। और एक अच्छी गाड़ी में सफर भी हो सकता है लेकिन मैं फरारी इसलिए लेना चाहता हूं कि लोग कहें वाह जी वाह क्या बात है, कैसी गाड़ी ली है। अगर ये अपने आप को बड़ा कहलवाने का शौक आपके अंदर पैदा हो गया है, ये बहुत बड़ा मर्ज है, ये इंसानों को तबाह कर देगा। ये इंसान को तबाह करता है जो अपने, फिर उसकी कोई लिमिट नहीं होती, कोई हद नहीं होती। हम सब क्योंकि पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तानी सियासत को समझते हैं, हम कहते हैं ना अपने हुक्मरानों के बारे में इनका पेट क्यों नहीं भरता, हमारा भरता है, हमारा भी नहीं भरता। और जैसा मैंने कहा कि जो इस रस्ते पे चल पड़ता है फिर उसकी लिमिट्स नहीं होती। हम कहते हैं ना कि वो फलां जो है अब उसको क्या जरूरत पड़ी है, इतने उसके बैंक बैलेंस है, इतने उसके बंगले हैं, इतनी उसकी गाड़ियां हैं, इतने उसके कारोबार हैं, फलां कंपनी भी उसकी, फलां कंपनी भी उसकी, बस क्यों नहीं कर देता, कोई भी नहीं बस करता। तो इसलिए मेरे दोस्तों और साथियों, इस दुनिया की जिंदगी के अंदर अगर हमने कामयाबी की जिंदगी गुजारनी है तो हमें ये जिंदगी इस तरह गुजारनी होगी जिस तरह अल्लाह के वसल्लम ने हमें बताई है, ताकि हमारी आखिरत अच्छी बन जाए। और कामयाब है वो लोग और खुश नसीब है वो लोग कि जिनको अल्लाह ताला ने कनात की जितना दिया है उस पर राजी रहने का रवैया अता फरमाया है। और ये रसूल सल्लम अल्लाह से मांगा करते थे, हमें भी मांगना चाहिए, अल्लाहुम्मा रज़ुक़नल क़नाअ, अल्लाह हमें कनात दे दे कि जो कुछ तूने दिया है जितना दिया है उस पर हमें राजी और राजी पर अजा करते, हमें उस पर राजी रहने की तौफीक अता फरमा कि जो कुछ हमें मिला है हम उस पर राजी रहें, उससे आगे बढ़ने की कोशिश न करें, हराम कामों के जरिए उसमें अपने आप को आगे ले जाने की कोशिश न करें। ये नॉर्वे की जिंदगी बहुत मशीनी जिंदगी है, हर इंसान मशीन की तरह यहाँ पे लगा हुआ है और सुबह से शाम दौड़ लगी हुई है उसकी। हर वक्त इंसान जो है वो अपने शेड्यूल को, टाइम टेबल को देखता है कि कब उसे क्या काम करना है। इस मसरूफ जिंदगी के अंदर दूसरा हमारा एक चैलेंज ये है, उथ फॉर ड्रिंक ये है कि हम बाहर की सोसाइटी के अंदर जब निकलते हैं, मस्जिद से बाहर निकलते हैं, ये सोसाइटी जो मस्जिद से बाहर की सोसाइटी है ये आपको अल्लाह के नजदीक लाने वाली नहीं, अल्लाह से दूर लेके जाने वाली सोसाइटी है। इस सोसाइटी की अगर आप इसके अंदर खुब जाएंगे, इसके अंदर अपने आप को गुम कर देंगे तो ये आपको अपने अंदर जम कर लेगी और आप वापसी की तरफ सफर नहीं कर सकेंगे। तो जब जिंदगी है मसरूफ और बाहर कशिश दुनिया की तरफ ज्यादा है, हराम कामों की तरफ कशिश ज्यादा है, तो फिर अपने आप को ठीक रखना और ठीक जिंदगी गुजारना एक बहुत बड़ा इम्तिहान है। हमने नॉर्वे का इंतखाब तो किया रहने के लिए कि हम यहाँ पे रहेंगे, अपनी औलाद को भी यहाँ पे रखेंगे और कोशिश करेंगे कि हम इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारें, तो हमने खुद को बहुत बड़े इम्तिहान में डाला है। इसलिए कि हमें अपने आप को भी और अपने घर वालों को भी, दोनों को इस सोसाइटी की बुराइयों से बचाते हुए इस सोसाइटी के खैर और अच्छे को सिर्फ लेना है और बुरे को नहीं लेना। वैसे तो हमारे यूके के एक इमाम है, वो कहते हैं कि जो आदमी यूरोप की जिंदगी गुजारता है, ये यूरोप में आता है, किसी गैर मुस्लिम सोसाइटी में जाता है, फिर वो वेलगे नहीं कर सकता कि मैं फॉर एग्जांपल यहाँ के जो हेल्थ है रिश्ते बहुत अच्छे हैं, मैं उनको लूंगा, यहाँ की जो डार्लिंग सिस्टम है उससे मेरे बच्चे फायदा उठाएंगे,
और जो जो अच्छे काम है वो खाका अपने लिए बना ले कि मैं ये लूंगा, और ये जो गलत काम है मैं इनसे अपने आप को बचा के रखूंगा। वो कहते हैं कि फिर खाका पूरा लेना पड़ता है। इसकी अच्छाइयां भी और इसकी बुराइयां भी पूरी की पूरी सिस्टम के अंदर मौजूद है, ये इंसान को फिर कबूल करनी पड़ती है और हम कबूल करके बैठे हुए हैं। इसलिए हमें, हमारे लिए बहुत जरूरी है जो अल्लाह को मानते हैं, जो इस बात पे ईमान रखते हैं कि एक दिन इन्हें इस दुनिया की जिंदगी से चले जाना है और अल्लाह के सामने खड़े होना है और जवाब देना है, हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम फिर इस माशरे की बुराइयों से खुद भी बचें और अपनी औलाद को भी बचाएं। और ये हमारी भूल है, हमारी गलतफहमी है कि हम खुद अपने आप को बुराइयों में इन्वॉल्व कर लें, गलत कामों में इन्वॉल्व कर लें, खुदा से अपने आप को दूर कर लें और औलाद के बारे में ये तमन्ना रखें कि वो अल्लाह से करीब हो जाएगी। अगर हम खुद ठीक नहीं है तो हम अपनी औलाद से ये तवक्को नहीं कर सकते कि वो भी ठीक होगी। हाँ, किसी पे अल्लाह की रहमत हो जाए तो बिगड़े हुए माँ बाप में से भी क्योंकि सालेह बच्चा पैदा हो जाता है और ठीक रस्ते पे आ जाता है, लेकिन ये उनथत होता है, ये उसूल नहीं है। उसूल ये है कि माँ बाप की जिंदगी जैसी होती है वैसी ही बच्चों की जिंदगी भी बनती है। बच्चे के लिए सबसे पहले आइडियल उसके माँ बाप होते हैं, वो उनको देखता है कि वो कैसे जिंदगी बसर करते हैं। इसलिए किसी इस्लामी मुल्क के माहौल के अंदर इबादात की तरफ लगाओ, इबादात का एहतमाम यहाँ की बनिस्बत आसान होता है क्योंकि हम उस सोसाइटी के अंदर भी रहे हैं, इस सोसाइटी में भी रह रहे हैं। तो यहाँ पे इबादात, आप अजान सुनते नहीं हैं, मस्जिदें आपके करीब नहीं हैं, मस्जिद जाने का मौका नहीं मिलता, आप जहाँ पे जॉब करते हैं वहाँ से मस्जिद कहीं दूर होगी, इमाम साहब से हर वक्त मुलाकात हो नहीं सकती, बयान सुनने के लिए, दर्स सुनने के लिए वक्त नहीं मिलता और शेड्यूल इतना टाइट होता है कि खुद भी घर पे कुरान पाक का तर्जुमा हम नहीं पढ़ सकते, हदीस का मुतालिया नहीं करते। तो हमने जब अपनी रूह को हर उस गिज़ा से महरूम किया हुआ है कि जो उसको ठीक रास्ते पे लाने वाली है, जो उसको तकवीयत देने वाली है, तो फिर जब रूह कमजोर होगी तो इंसान बुराइयों के अंदर अपने आप को इन्वॉल्व करता चला जाएगा। इसलिए आज के इस मजलिस के अंदर हम जनाजे की मजलिस में जमा है, एक तस्कीर है, याद दहानी है, नसीहत है। पहले मुझे अपने आप के लिए और फिर आप सब के लिए ये नसीहत और याद दहानी का मौका है कि आज हमारे मोहतरम खालिद महमूद साहब इस दुनिया से रुखसत हुए हैं। अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए, उनके अगले सफ़र को उनके लिए आसान फरमाए और उनके जितनी उन्होंने नेकियां की हैं अल्लाह ताला बेहतरीन अजर उनको अता फरमाए। बहुत नेक और पाकीज़ा इंसान थे, हमारे दर्स में आप भी शरीक होते थे, जुम्मे की नमाज में शरीक होते थे, वैसे मस्जिद में आते थे, मुलाकात होती थी। गुज़िश्ता हफ्ते सोमवार के दिन मस्जिद में आए, मुलाकात हुई, बिल्कुल हशाश बशाश और पहले की तरह मुस्कुराते चेहरे के साथ हम बैठे, बातचीत हुई। तसव्वुर में भी नहीं था कि इस इतवार को हमें उनका जनाजा पढ़ाना पड़ जाएगा। ये पानी का बुलबुला है, कच्चा धागा है, किसी भी लम्हे टूट जाता है, और पानी के बुलबुले की क्या गारंटी है कि कितनी देर बाकी रहे, किसी भी देर फट जाएगा। आज वो चले गए हैं, हमें ये पैगाम दे गए हैं कि कल हमारी बारी है। और ये जो मौत का जो मामला है, इंसान पैदा होता है तो मौत उसका ताकुब शुरू कर देती है, मौत उसके पीछे लग जाती है, इंसान लम्हा ब लम्हा अपनी मौत से करीब तर होता है और दुनिया की जिंदगी से जो उसकी शुरू हुई है उससे दूर होना शुरू हो जाता है, वो सफर शुरू कर देता है। इसको आप यूं समझ लीजिए कि मिसाल के तौर पे आपने नॉर्वे से पाकिस्तान का सफर करना है, नॉर्वे में आप पैदा हुए हैं तो आप हर सेकेंड एक कदम उठाते हैं और आपका हर कदम पाकिस्तान की तरफ बढ़ रहा है जहां पे आपकी मौत लिखी हुई है, और आप रिवर्स गियर नहीं लगा सकते। इज़ा जा अजलहुम फला यस्तअखिरून सा वला यस्तक़दिमून, जब अजल का वक्त आ जाता है, मौत का वक्त आ जाता है, फिर एक सेकंड का अल्लाह ताला वक्फा नहीं डालते। इसलिए हम पैदा हुए हैं और अपने आखिरी सफर की तरफ रवा दवा है। आज ये खालिद भी हमसे रुखसत हुए हैं, हमें ये पैगाम दे के गए हैं, ये समझा के गए हैं कि देखो आज मैं दुनिया से जा रहा हूँ, कल तुम मेरी जगह, जनाजा तुम्हारा होगा और तुम्हें भी इस दुनिया से जाना है। अगर कामयाब बनना चाहते हो, कामयाबी की जिंदगी गुजारना चाहते हो, तो देखो इस दुनिया की जिंदगी में गर्क मत हो जाना, अल्लाह को मत भुला देना, अल्लाह के हबीब को मत भुला देना, उनकी ईमान की मोहब्बत भी दिल में रखना और जो अमल का तकाजा है उसे भी ठीक रखना। और आखिरी बात क्या है कि बात को मुकम्मल करता हूँ कि सोसाइटी के अंदर बतौर मुसलमान रहते हुए हमारा एक और बहुत बड़ा काम है कि हम यहाँ पे अपने इस्लाम के, अपने मजहब के नुमाइंदे हैं। हम क्यामत वाले दिन जब अल्लाह के सामने खड़े होंगे तो एक सवाल हमसे ये भी वहां पे पूछा जाएगा। अल्लाह ताला ने वो जो 5 सवाल पूछने हैं
दो मैंने आपको बताए, एक उसके अंदर तीसरा सवाल, इल्म तुमने कहां से कमाया था, इल्म जो हासिल किया था कहां से हासिल किया था, तुम्हारा जो अकीदा था, तुम्हारा जो ईमान था, इल्म जो था तुम्हारे पास वो कहां से तुमने हासिल किया था, और इल्म पर तुमने अमल कैसे किया था। इल्म तो हमारे पास मौजूद है कि हम अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह की किताब को मानते हैं, ईमान की सारी जुमला तफसीलात के साथ हमारा अल्लाह पर ईमान है। ये जो दूसरा हिस्सा है सवाल का कि जो इल्म हमारे पास है इस पे अमल कितना है, ये थोड़ा सा स्पष्टमोल थाइन है यहाँ पे हमारे लिए, कितना अमल करते हैं हम। उस अमल के अंदर ये चीज भी शामिल है कि हम इस माशरे के अंदर रहते हुए इस्लाम के, अपने मजहब के, अपने दीन के बेहतरीन सफीर बने, नुमाइंदे बने। ये लोग जो आज हमारे कुलीग्स हैं, हमारे साथी हैं, दोस्त हैं, लेकिन इस्लाम कबूल नहीं इन्होंने किया, क्यामत के दिन अल्लाह के सामने ये सवाल करेंगे कि ये हामिद मेरा दोस्त था, ये अरशद मेरा दोस्त था, ये जावेद मेरा दोस्त था, मैंने 20 साल इसके साथ काम किया था, लेकिन एक दिन मुझे इसके रवैये से और इसके अमल से महसूस नहीं हुआ कि ये किसी अच्छे दीन के ऊपर अमल करता है। जबान से तो कहने की बात बहुत बड़ी बात है, मैं कहता हूं हम अपना रवैया और अखलाक ठीक कर लें। हुजूर अलैहिस्सलाम के अखलाक से और किरदार से मुतासिर होकर लोगों ने इस्लाम कबूल किया है, तो लोग पूछेंगे नहीं वहां पे अल्लाह के सामने अदालत में खड़े होकर हमें कहेंगे नहीं कि इसने मेरे साथ 20 साल गुजारे थे, 25 साल गुजारे थे, मुझे तो कोई फर्क ही महसूस नहीं होता था, मैं शराब पीता था ये भी मेरे साथ बैठ के शराब पी लेता था, मैं सुअर खाता था ये भी मेरे साथ बैठ के सुअर खा लेता था, और मैं सवट का काम करता था ये भी मेरे साथ सवट का काम करता था, मुझे तो कभी फर्क महसूस ही नहीं हुआ कि ये किसी मजहब पे अमल करता है और इसकी आखिरत अच्छी हो जाएगी, क्या करेंगे हम वहां पे। इसलिए अपनी जिम्मेदारी को महसूस कीजिए, अल्लाह ने अगर यहाँ पे भेजा है जिंदगी गुजारने के लिए नेमतें और वसाइल दिए हैं, तो फिर इसका जवाब भी देना पड़ेगा कि हमने यहाँ पे रहते हुए इस्लाम के लिए क्या किया है, इस्लाम के साथ हमारी वाबस्तगी क्या है, हम इस्लाम पे खुद कितना अमल करते हैं और अपने रवैये से, अपने किरदार से और अखलाक से हम दूसरों को कितना पैगाम देते हैं। कल ही की बात है, कल शाम की बात है, हम एक शादी में शरीक थे, तो वहां पे एक ये जो कंट्रोल करते हैं बिलिथ कंट्रोल, वो एक साथी मेरे साथ वहां पे थे, मैंने उनसे सवाल पूछा कि आपकी तकरीबन 20-25 साल की अरफारिंग है, इससे भी ज्यादा है, शोबे के अंदर किस किस्म के लोग टिकट नहीं लेते, कौन से लोग बगैर टिकट के सफर करते हैं, पता क्या जवाब उन्होंने दिया मुझे, और आप मुझे उम्मीद है आपको जवाब पता होगा, बलात इनवांद्रे रे मुस्लिम सुमराइसे रुतिन बिलिफ्तर। और हम समझते हैं ये काफरों का मुल्क है, करते जाओ गलत जो कर सकते हो, कोई किसी ने नहीं पूछना, खुदा पूछेगा, यहां की अदालत भी पूछती है, खुदा भी पूछेगा, जिस मुल्क में रहते हो अगर उसके कानून का एहतराम नहीं कर सकते तो वहां से चले जाओ, किसने पाबंद किया कि यहां पे रहो और गलत काम भी करो, जिस मुल्क में रहते हो उसके कानून का एहतराम भी लाजमी है। ये पिक्चर है जो हम इस छोटी सी मिसाल मैंने आपको दी है, हम टैक्स चोर हैं, हम स्वट काम करते हैं, हम टिकट के बगैर सफर करते हैं, और हम अपनी बीवियों के साथ बुरा मामला करते हैं, हम अपनी औलाद के साथ बुरा मामला करते हैं। वो नबी जिसने इन तमाम दायरों में सबसे बेहतरीन इंसान का नमूना पेश किया है और हम उसके साथ मोहब्बत का दावा करते हैं, कहां झलक नजर आती है हमारे अमल के अंदर कि हम उसकी जात, उसकी सीरत से कोई रहनुमाई हासिल करते हैं। इसलिए सबसे पहले मैं अपने आप को और आप सबको दावत देता हूं कि अपनी जिंदगी का जायजा लें, और ये जो तीन अहम बातें मैंने आपसे की हैं कि यहाँ पे रहना है तो कड़े इम्तिहान में आपने अपने आप को डाला है, फिर तैयारी कीजिए कि यहाँ की बुराइयों से खुद भी बचिए, अपने घर वालों को भी बचाइए, और आखिरी बात कि आप यहाँ पे एक दीन के नुमाइंदे हैं, एक मजहब के नुमाइंदे हैं, आप उस नबी के नुमाइंदे हैं जो पूरी कायनात के लिए रहमतुल्लिल आलमीन बन के आया है, आपकी जबान से, आपके अमल से और आपके किसी काम से किसी इंसान को तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए, आपके दीन का गलत तसव्वुर किसी के जहन के अंदर नहीं बैठना चाहिए, दीन की खिदमत नहीं कर सकते तो कम अज कम दीन के नाम पे धब्बे भी मत बनिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस आज की मजलिस की तवस्सुत से मुझे भी अपनी जिंदगी के अंदर बेहतरी पैदा करने की तौफीक अता फरमाए, और आप सबको भी अपनी अपनी जिंदगी के अंदर बेहतरी पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाल्लाह नमाज असर के बाद नमाज जनाजा अदा किया जाएगा खालिद महमूद भाई का, उनके तरफ से हमारे साथ जिया भाई जो है वो मौजूद हैं, अब्दुलरहमान मौजूद हैं,
उनके बहनोई भी हैं जयावी, वो बहनोई हैं और ये आप उनके मामूजाद हैं। अब्दुलरहमान उनके एक तरह से बेटे हैं, सके बेटे उनके नहीं थे हमें मालूम है, पाकिस्तान से वो अपने भाई के बेटे को यहाँ पे लाए हैं। तो ये दोनों साथी मौजूद हैं, हम सब इनके साथ ताज़ियत करते हैं। आप अभी अजान के बाद सुन्नत का वक्फा होगा, उसमें नमाज अदा कीजिए और जनाजे के बाद ये दोनों साथी यहाँ पे इंशाल्लाह मौजूद हैं। हम सब इनसे भी ताज़ियत करते हैं, अल्लाह ताला इनको सब्र अता फरमाए और इनके साथ हमें भी सब्र करने की तौफीक अता फरमाए। इनके लिए भी गम है, सदमा है और हमारे लिए भी सदमा है। हमारा एक प्यार करने वाला, मोहब्बत करने वाला साथी आज हमें नहीं रहा। और इनकी तरफ से ऐलान भी है कि अगर उनकी जबान से, उनके रवैये से किसी को कोई तकलीफ पहुंची हो तो खुदा के लिए आप खालिद साहब को माफ़ कर दीजिए। मैं अपनी तरफ से कोई ऐसी बात नहीं है कि मैं कहूँ कि उन्होंने मेरे साथ ज्यादती की हो, हमेशा मुस्कुरा के मोहब्बत से मिले हैं। मैं तो अपनी तरफ से गवाही देता हूँ कि उन्होंने एक अच्छी ज़िंदगी गुजारी है। लेकिन अगर कभी मामलात में किसी के साथ कोई बुरी बात उनकी जबान से निकली हो, किसी की दिल आज़ारी हुई हो, तो खुदा के लिए आप माफ़ कर दीजिए। उसके नतीजे में अल्लाह ताला आपकी वफात के वक्त उन लोगों को तौफीक अता फरमाएगा जिनकी आपने दिल आज़ारी की है, कि वो आपको माफ़ कर देंगे। और इसी तरह माली मामलात के अंदर इन दोनों की तरफ से भी ऐलान है कि अगर उनका किसी के साथ लेन देन हो, कोई 4 करोड़ 5 करोड़ 1 लाख 2 लाख का, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, और उसका तकाजा हो कि उसने वो पैसे वापस लेने हैं, तो मुझसे भी रब्ता कर सकते हैं, ज़ियाबी से भी रब्ता कर सकते हैं, अब्दुलरहमान भाई से भी रब्ता कर सकते हैं। अभी हम इंशाअल्लाह नमाज जनाजा के लिए नमाज असर का अभी ब्रेक करेंगे, अभी अजान होगी, आप लोग सुन्नतें अदा कीजिए और नमाज के फौरी बाद इंशाअल्लाह मौलाना मोहतरम जो है मौलाना मकबूल रहमान साथ साथ ये बात भी ज़हन में रहनी चाहिए कि जो सबक जिससे वास्ता पढ़ना है दुनिया में और आखिरत में, उसे याद भी करने की कोशिश की जाए। हमने सारा मामला मौलवी पे छोड़ दिया है और जिंदगी और मौत का सारा सिलसिला जो है ना उसकी जिम्मेदारी पे छोड़ दिया है, वही बख्शाएगा भी हम जरूर है, उसने जान रखना चाहिए, लेकिन सवाल का जवाब आदमी ने खुद देना है। कुरान कहता है लकद जितमूना फुरादा कमा खलकनाकुम अव्वल मर्रा, अल्लाह ताला फरमाएंगे कि तुम अकेले अकेले मेरे सामने आकर अपनी पूरी जिंदगी का रिकॉर्ड और उसका जवाब देने के लिए हाजिर हो। जिस तरह की दुनिया में बयक वक्त जोड़ में बच्चे भी अगर पैदा हो रहे हो तो साथ एक वक्त में साथ दुनिया में नहीं आते, आगे पीछे आते हैं। तो दुनिया में जिस तरह अकेले अकेले गए थे, उसी तरह अकेले अकेले मेरे सामने आके जवाब देना है। इसलिए एक दूसरे पे छोड़ने के बजाय एक दूसरे को का सहारा जरूर बनना चाहिए, लेकिन एक दूसरे पे सहारा और उसी पे आदमी कर ले कि ठीक है जी इसी ने आगे सारा कुछ काम करना है, ये बात ठीक नहीं है। जनाजे की तरतीब 4 रकात नमाज जनाजा है, बिल्कुल सीधी सी बात है, 4 रकात का तकबीर नमाज जनाजा है। फर्ज किफाया है, फर्ज कमाने लाजमी है, एक मुसलमान के फौत होने की इतला मिले जिस माहौल में भी है वो, उस माहौल में दूसरे मुसलमान को इतला मिले तो वो हाजिर होने की कोशिश करे। हर मुसलमान, पूरे नॉर्वे के मुसलमानों पर फर्ज हो जाता है, लेकिन जितने मुसलमान भी हाजिर हो सके, उन्होंने इज्तिमाई शक्ल में नमाज जनाजा पढ़ ली तो सारे नॉर्वे में बसने वाले मुसलमान उस फर्ज से बरी जिम्मा हो गए, फारग हो गए। लेकिन अगर इतला मिलने के बावजूद कोई मुसलमान इस अंदाज में, और मुझे अफसोस है हमारा एक भाई, इंडियन भाई, इसी मुल्क में 3-4 महीने बाद हमें पता चला कि वो फौत हो गया है और नहीं मालूम कि उसका जनाजा भी हुआ कि नहीं, अस्पताल ही में फौत हुआ और फिर दफना भी दिया गया और 3-4 महीने के बाद पता चला कि वो फौत हो गया और दुनिया से वो दफना भी दिया गया और चला गया। तो अगर फौतगी के मौके पर इतरा मिलती और फिर कोई न जाता तो सारे के सारे मेरे समेत गुनाहगार होने थे, लेकिन 10-20 ने भी अदा कर लिया तो सारे मुसलमानों की तरफ से अदा हो जाता है। और हुजूर ने फरमाया इंसान मुसलमान के मुसलमान पर 6 हक हैं जो अदा करने चाहिए,
उनमें से एक जनाजा भी है। जनाजे का हक है जिंदा मुसलमान पर, और वो इतला मिले तो उसे पहुंचना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, और फिर मौका हो तो तदफीन तक भी जाना चाहिए। लेकिन कुछ ने अदा कर दिया तो बाकी फारू हो जाएंगे, गुनाहगार नहीं होंगे। इतनी बड़ी हाजरी खालिद भाई के हवाले से, पिछले दिन हमने दूसरे खालिद भाई का जनाजा पढ़ा, उनकी बड़ी हाजरी थी। तो ये बात बताती है कि आदमी के ताल्लुकात थे, आदमी के लेन देन था, जिस अंदाज में भी था। मेरा 31-32 साल का ताल्लुक है इस भाई के साथ, और मैं समझता हूं कि नॉर्वे में मेरे करीब तरीन भाइयों में से, दोस्तों में से, भाइयों के अंदाज में जिसके साथ ताल्लुक रहा है वो मेरा ये खालिद भाई था। हमारी नोक झोंक भी होती थी, लेकिन मुझसे मोहब्बत थी इसे सिर्फ मेरे उस्तादों के हवाले से। मैं जिन उस्तादों से पढ़ के आया था इनको मुझसे पहले उनसे मोहब्बत थी। अपने मामले में कई बातों में बहुत अच्छा ऐलान किया है कि किसी की दिल आजारी हुई हो तो माफ फरमा दे। मामलात में अपनी जो बात, जिस बात को सही समझते थे उस पे न मेरा लिहाज था न किसी और का लिहाज था। बात जिसको सही समझते थे, मैं क्योंकि बहुत नरम हूं और ये अपने मामले में बड़े टेढ़ थे, इसलिए हमारी नोक झोंक होती थी। लेकिन कमाल की बात यह है कि बहुत सख्त नोक झोंक के बाद भी थोड़ी ही देर बाद पता ही नहीं चलता था कि हमारी आपस में, ये मोमिन की निशानी है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतरीन मोमिन वो है, बेहतरीन मोमिन वो है कि जो खिलाफ तबीयत बात या मामला देखने पर वो बर्दाश्त से काम लेता है, देर से गुस्सा आता है उसे, और अगर कोई खफगी हो जाए, गुस्सा आ भी जाए, तो फौरन ही उसकी इसलाह कर देता है और उस खुद से और खफगी को दूर कर देता है। और बदतरीन इंसान है वो जिसे बात छिड़ते ही गुस्सा आ जाए और फिर वो गिरा बांध ले, जिस पर गुस्सा आया है उसकी गलती हो या ना हो, वो मिनटे भी करता रह जाए तो फिर माफ करने के लिए तैयार, जिर्गों को भी नहीं मानता। ये बदतरीन इंसान है। अल्लाह ताला से दुआ है कि खालिद भाई जिस तेजी के साथ चले गए हैं दुनिया से, हम समझते हैं ना कि जैसे जिस तेजी के साथ गए, अल्लाह ताला इनके सफर को आसान फरमा दे। अगले दिन ही है भाई मौलाना साहब से मैंने कहा कि हमें साहब से बात नहीं हो सकी थी कि ये हदीस के जुमे के दिन फौत होने वालों के हवाले से हदीस में क्या खुशखबरियां हैं, तो बहुत तफसील तो नहीं मिल सकी। मुझे याद है, मुझे मफहूम याद है, लेकिन मैं चाहता था कि परफेक्ट अंदाज में। तो सहूलत अल्लाह ताला के नबी ने बताई है कि जुमे के दिन जाने वालों के साथ अल्लाह ताला सहूलत करते हैं, और वो सहूलत कब्र से शुरू होती है। कब्र में मरना तो अपने इख्तियार में नहीं है कि आदमी किस दिन कहां मरे, ये एहसास होता है। और खालिद साहब को अल्लाह ताला जिस अंदाज में ले गए हैं, अल्लाह ताला की रहमत से हमें यकीनन उम्मीद है और उम्मीद होनी चाहिए कि इनका ये सफर अल्लाह के साथ, इनका जो मामला ठीक था उसके हवाले से ये सफर ठीक रहेगा। और सिर्फ ज़िया साहब नहीं है, अब्दुर्रहमान साहब नहीं है, हम सब इनके वारिस हैं, हम सब इनके लिए सदका जारिया है। इतनी बड़ी मस्जिद इनके लिए सदका जारिया है, इसलिए कि इसमें इनका हिस्सा है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि सदका जारिया को जारी रखे और इनका अजर व सवाब खालिद साहब की तरह सबको पहुंचाए। चार तकबीर नमाज जनाजा फर्ज किफाया सना वास्ते अल्लाह ताला के, दुरूद वास्ते हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और दुआ वास्ते हाजिर इस मैयत के। अल्फाज कहने की जरूरत नहीं है, लाजिमन अल्फाज कहें नहीं, दोहराएं और दोहराएं दोहराएं नहीं, बस ज़हन में रखनी चाहिए ये बात। तकबीरें कहते हुए सिर्फ तकबीर आवाज से, इमाम ऊंची आवाज से कहता है, पीछे खड़े लोग आहिस्ता आवाज से कहते हैं, हाथ उठाने की जरूरत, ईद की नमाज में हाथ उठाए जाते हैं, यहाँ
नहीं उठाए जाते। सना में सिर्फ एक लफ्ज का इजाफा है, सिर्फ एक लफ्ज का, जो ने सिखाया अगर और उसी जगह वो बिठाया है और उसी जगह पढ़ाया है तो वो लफ्ज याद रखना चाहिए। सिर्फ एक लफ्ज है नमाज वाली सना में और जनाजे वाली सना में, वह तारा जद्दू का जल्ला सनाऊ का वला इलाह गैरु, जल्ला सनाऊ का जनाजे के सना में फर्क है। तो तरतीब बस गया वह तारा जद्दू का के बाद वह जल्ला सनाऊ का। और अगर ये नहीं आता, किसी को बिठाना नहीं आता या पढ़ना नहीं आता, तो बिल्कुल नमाज वाली सना पढ़ने में भी दुरूद जरा मुख्तलिफ अल्फाज के साथ है वो याद करना चाहिए। बड़ा मुख्तसर सा दुरूद है, लेकिन अगर वो नहीं आता तो नमाज वाला दुरूद पढ़ने में भी कोई हरज। मकसद क्या है? दुरूद वास्ते हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो वो दुरूद पढ़ने में भी कोई हरज नहीं है। और दुआ वास्ते हाजिर इस मैयत के, बहुत प्यारी दुआ है, हुजूर की सिखाई हुई है। सबसे पहले हमारे लिए है, अल्लाहुम्मा फिल्ली हय्यना, ए अल्लाह हम जो जिंदा हैं इनको माफ कर, फिर इनको माफ करने के साथ फिर हमारे फौत शुदा लोगों को जो हाजिर है इसको भी, और जितने फौत हो गए हैं आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक उन सबको। कितनी प्यारी दुआ है, बड़ों को, छोटों को, मर्दों को, औरतों को, हाजिर को, गायब को, सबको माफ फरमा दे। कितनी प्यारी दुआ है और छोटी सी दुआ है, याद करनी चाहिए। अगर नहीं याद कोई भी दुआ पढ़ सकते हैं, रबना फिदनी पढ़ सकते हैं, रबना अतना फितनिया पढ़ सकते हैं। मकसद तो है दुआ की। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, अल्लाह।